अपने पापा को अपना लंगोटिया यार कैसे बनाए टॉप 3 हैक्स। नंबर 1, जब पापा चाय पी रहे हो तो उनके पास जाओ और कहो, अरे पापा ये उदित नारायण वाला वीडियो देखा क्या? असल में मैं भी उदित नारायण और इमरान हाशमी टाइप हूँ। पापा सोचेंगे तुम बड़े हो गए और तुमसे दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाएंगे। नंबर 2, जब पापा आकर पूछे बोर्ड्स के एग्जाम्स है तू पढ़ाई क्यों नहीं कर रहा? मुझे अपनी बंदी को सुशी खिलानी है, ला ये पैसे दे दे और आज से अपने बीच सब 50-50 होगा। पापा को लगेगा तुम्हारा नेचर बहुत चिल है, वो तुम्हें अपना BFF बना लेंगे। अब पापा आपके ऐसे दोस्त बन जाएंगे कि मानो आपको आप ऐसे ही ढांसू हैक्स के लिए सब्सक्राइब करे।